चलिए दोस्तों, आ चुके हैं अपने फार्म पे और चलते हैं अपने मुर्गियों को दाना खिलाने। दिखाते हैं आपको अपने मुर्गियों को कैसे हम दाना खिला रहे हैं। वो देखिए दोस्तों, हमारा दूर से फार्म दिख रहा है। अब चलते हैं पास में। ये देखिए दोस्तों, अपने फार्म के पास आ चुके हैं हम लोग। और ये देखिए, इसमें हम मुर्गियों को दाना पानी लेके आए हैं। चलते हैं इनको हम दाना पानी देने। ये देखिए दोस्तों, हमारा फार्म कितना अच्छा दिख रहा है। अभी सारी मुर्गियाँ अंदर है। अभी हम मुर्गियाँ निकालेंगे बाहर, फिर आपको दिखाते हैं अपना कैसे ये खाती हैं दाना। ये देखिए, हम फार्म को खोल रहे हैं और देखिए हमारी मुर्गी कैसे एकदम से बाहर आती है खोलते ही। ये देखिए, हमारे सारे मुर्गे बाहर आ रहे हैं अब। और ये पूरा घूम घूम के अपना खेत में चरेंगे।